सभी किसान भाइयों का हमारे चैनल ग्लोबल पिग फार्मिंग में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको 1 से 10 दिन के पिगलेट की सांस और खांसी खराश को ठीक करने की दवा के बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। आइए दिखाते हैं कि हमारे पिगलेट को किस तरह की समस्या है। और कौन ना खाली क्या अगर हमारे पिगलेट को खांसी खराश और सांस तीनों समस्या दिखाई देती है तो सबसे पहले नमक पानी को गर्म कर लेंगे। हल्का गर्म करने के पश्चात कैटकफ नाम की एक चटनी आती है, उस चटनी को उसमें 2 ml पानी में मिला लेंगे और इस दवा को हमें 2 ml में यूज करना है ताकि पिगलेट को कोई नुकसान ना पहुंचे। इस दवा को पिलाने के बाद हम एक क्रोसिन नाम का सिरप आता है, उस क्रोसिन को आधा ml अपने पिगलेट को पिलाएंगे और इसको पिलाने ऐसे 2 दिन की प्रक्रिया चलेगी। 2 दिन के बाद इसको बहुत ही अच्छी राहत मिल जाएगी, अच्छे से खाने पीने लगेंगे।